will sit here. Okay. कौन एक बरा छोले पूरी कॉर्नफ्लेक्स क्षीर ब्रेड जाम बटर जब अच्छे ना ये जूस बहुत इच्छा हाँ राति पूरा फुल एसी रे शोक तंटी दरज सकाल सकाल चाह पी बहुत गरम अच्छी पी आराम से ये रिनी राति पूरा फुल एसी रे शोक तंटी फंटी पूरा दरज हो जाता गोटे रेड टी बनईकिना ये देदेली मुझे ये होटेल लॉनटा खोलिकिना झरकाटा खोलीदे बहुत बढ़िया व्यू था और पहाड़ भी देखा रूम को बढ़िया खरा भी आसला मुझे बस एंजॉय कली देखी देखी चाह टी बनईदेली मोर भी गोटे रेड टी बनईली और पीकी एंजॉय कली। हेलो हाय नमस्कार जय जगन्नाथ मु मिताली आपण मो चैनल बहुत बहुत स्वागत आशा कर समस्ते भल थे मुझे भलरे अच्छी आपण तो पूर्व ब्लॉग रे देखी कि आम आसिकिना काली माँ तारिणी को दर्शन करिकिना आसिक होटेल रही केउंझर रे आज आम जाऊँ जोड़ा देखिए मो आम ददई ससुर घर जबार अच्छी घर को जीवु आपर कौन प्लान अच्छी मुझे जानी चलतु छुआ मान तो रेडी होकर पलैले तौक ब्रेकफास्ट करने आम रेडी हो सारी ए चलतु देखा कौन हो दिन सारा आज मो ब्लॉग रे कंटिन्यू रुहतु। कौन खाଇବା स्टार्ट ही नहीं तुम कौन खाऊ डोसा तू खाइल डोसा हाँ मुझे डोसा खाइल देखी दिया कौन कौन अच्छे यहाँ कौन एक बरा छोले पूरी कॉर्नफ्लेक्स क्षीर ब्रेड जाम बटर जब अच्छे ना ये जूस बाबू कड़े ठीक अच्छे I will sit here. Okay. ना मु खाई सारे बरा टाक छाड़ी पारन ना बरा सागे सांबर दब ये डोसा थी मुझे देखनी ना डोसा मुझे बाबुना नहीं देला जो मुझे देखी नी आलू अच्छी तुम भी खाइबा मुझे खाइबी आस मिसे खाइबा जोड़े जोड़े सबका खाई पूरी खाइबू गोटे पूरी खाइबू खाऊनु गोटे पूरी एठी दे दो हां तब दे तू खाई पड़ू गोटे पूरी और एठी भी दो गोटे तू खा बाप ना नहीं एते रखा दे तू नहीं नहीं एठी नहीं गोटे दे दे एठी दे सेठी गोटे ना मोर गरम मसाला डोसा आसीगला
आज फास्ट दोसाटा पूरा नरम हो जाता बहुत डेरी हो जाता से मुझे खाइल गोटे बैट नहीं रखीदी कहीं भल लगे मो जमा खाया मोप आसीगला आउ गए दोसा मगेदेली छुआ मैंने पड़े आसते गार्डेन में बुलवे कौन कर फटो उठाऊ आम गुडूर भी उठा फटो सुट चलती तुम नहीं हाँ चलो चलो आम ब्रेकफास्ट करदेलु तब चेकआउट कर पड़े आसलु ब्रेकफास्ट बहुत बढ़िया थिला और बहुत टेस्टी थिला ये देख कि बदमाश चले देखे देख चले किसी कम नहीं 3टा जाक चले रास्ता सारा आम ए जाऊँ दादे ससुर घर जीवु चलते देखा व्यू बहुत बढ़िया बढ़िया अच्छी एट सरला केंदुझर सानघागरा आमे तो जाई परिबाने सानघागरा भाईना ये चढ़ी वाओ सतर केते बढ़िया लाउची मेंडरिंग टा एमटी एटा जो स्टीप टर्न एटा सो स्टीप टर्न हां एमटी आगटा कोइ परियो मेंडरिंग आगरे बल तो आगु जाउची सी आ कोन बोलो से इधर पाई जबे एबा या टिके आगे रोते बेला वाला जस्ट मेरा तो ये तो देखो ना टर्निंग पाखरी हमर जान पाले ना तो पूरा आगु जाई थांते बदी नहीं जानी पाले ठीक से एक्चुअली भाई मोबाइल में ना बने कला डायरेक्शन वाले पॉइंट सीधा पड़े सेदिन म जाइतलो ये रास्ता जाइतलो टी हां नहीं आमे आस्तले बाटे देखि जाइतले कोन निजु शिवंग पठैतली भाई तुम हां से एठी अछंती ना एठी अछंती एठी देखाइबो त हां एठी खाइ त बता ना तो स्पीड लिखाई नहीं स्पीड लिखाई नहीं एठी डान पटे भइ रहा ना एठी लिखाई एंटी टा बैठी नहीं ना एटा तुम जेबी रे हां आ फिर जेबी रे के बसती बा चलो कहलो तो एठी तो 1 किलोमीटर चलिया पड़िबो आमे भी जाऊ छु सानघागरा जोटा कि मुडुर मना करते आम प्लान नथिला आ ए बैटर पड़ला तो से ठीक जाऊ छु बाबू ने जाई टिकट करिया पे बाबू 300 किलोमीटर नो 300 मीटर 300 किलोमीटर रे कह दे विदा अछि हम भाई कोन होटल टा हो गाड़ी रे तेल पड़िबो आ ये जो टिकट विकेट सब होटल ए जो बाकी सुविधा नाही तम पाखे एंटरटेनमेंट तो पैकेज रे इंक्लूड है सुविधा अछि गाधे बुढ़िया को सेट नहीं ऐसा टेलीफोन लगे ठीक गाधा बैठ अच्छा जाओ गाधे नहीं ए फोटो उठे पड़े बोदे न बोटिंग करी भी एठी एटा बाबू पानी बोतल बाबू तू धो ने तू आकी धो चलो वाटरफॉल एठी कोड आगु चले पड़ो आगु चले पड़ो देखा से पड़ गया साथ जमाना ना ना हम कर हां मां मना कोइ से कि दौड़ू छी नहीं कि वो एटा सारी की जल्दी नहीं जो एटा पूरा मोरी अंतलो ऑरेंज खाइबो हां खाइबा नहीं के पड़ेला सब खाइबो ये सोपा छड़े हो मतलब उचित नहीं रे ये चोपा छड़ो छी देखि ए आउट छी आसलनी दीदी ता बेबी जो ना ये निजे उठे बेबी आसो ना पूरा पानी ये बसु चीटा पानी रे सिचुएशन भलो नहीं हां जोटी अछि मो सिचुएशन भल नहीं से कोन राउंड देखि कि से कि इस पडू जाना ए दी भौणे थिया हुन
आम ये फटो खाली उठेदेलु किसी भी बोटिंग कलुनी कहीं बहुत टाइम लगे आमको आहरी भी जावाक अच्छी जोड़ा जीवार अच्छे आम प्लान ही नाला ये से टे ना गुड़ू भी बहुत डरुला पानी फाणी जावाई से गलुनी गलु ना पानी भर बहुत बढ़िया लगुच जगह मुझे माँ को जाने ये देखुन माँ इधर देखिए सब गला माँ देखिए इधर माँ देख पियो रिनीर तो बाबूर पलैले आम ये फटो उठे आम डेरी हो गले सी केते दूर हे ये पूरा मांकड़कर गंता घर गुड़ू ये गोटे मंकी नहीं जावा कि गोटे मंकी ये नहीं जावा गुड़ू ना मो बेबी मंकी नहीं जावा भाभी राति जार के लगुव गुड़ू गुड़ू एलिफेंट एडी एलिफेंट बेयर बेयर भी अच्छी देख यार ऊपर चढ़ी अरे ऊपर ही अच्छी बाबू को देखा बाबू जाऊँ हाँ डायनासोर ये देखी जाओ नंदनकानन जीवन ये सब देख दियो ना आउ ठिया बड़ नहीं रही चलो टाइगर सिटी सब ये टाइगर से जिराफ सॉरी ये डायनासोरस ये डायनासोरस राइनोसोरस एडी जड़ अस्ति आम वाटरफॉल देखी बोले चली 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 थकी गलुनी आउ खाଇବା सब हजम हो गला मोर ये आसिकिना रहिले खाଇବା किसी आउ रही सब जली जीव गुड़ू केम लगे ये डेली आसी चलिए ना वॉकिंग कर तू पूरा कंटा ही जीव कंटा तोते भी हम ना मुझे नहीं बाबू रे कड़े गले कि गाधा गाधी सतर कर पड़े ना कौन कि देखा ना देखी कड़े गले देखी गोड़ तल देखी चलो हे हे सतरे आम आनी गाधा गाधी करते मजा आसता मुझे जाऊँ ये रिल्स बनैबी देखी देखी गुडू बुगी थोड़े वॉलंटियर वाले देखा तो जा पिंधे देछ ब्लैक टी शर्ट को जींस बहुत इच्छा होती आवाज नहीं मत ये मत जावाक देले चल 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 देखे रिनी ये गछरा हटी उड़वा देखो मत तो अंधार देखा लगे मजा भारी गला तेल पड़ू डेली आण चैतन्य कोठी ये तो रही जीवी मु भी भाई टाणनी इंजिन टाण तमर देखो आचार ये बरकोलटा लुण लंका गोल लंका लुण खाली गोला
नहीं नहीं तू टेस्ट कर आंब सड़ा खाइबु चाहे मोटा होची ठेकुआ वाला कोन देखा फोटो सेपट केउंझर बिराला डुडुल केउंझर पूरा केउंझर टाइम देखा दो ना आम ये पहुँची गलुनी ददी घरे आतारे मुझे वीडियो करी आसला आप देखा आम तो ददी घर भी पलि आसलु एठी आसचु गोटे होटेल खाईदेबू खाई सारिकी बाहर बड़बिल से बेस समय रही ददी मन भी खराब होता इच्छा था आम समय रहू बोली से भी रेस्ट दरकार देह भल नहीं पलि आसलु ये गोटे रेस्टोरेंट रे खाइबू तापर हम बाहर जाऊ बड़बिल तो बात तो है तंदूर नान तंदूर कौन करियो आग आसु आसु पानी आग पीबू तबे खाइबू कहीं पानी पीले खाइबा को बेसी इच्छा तो आम खाई दो तो पानी पीकी जीव नहीं भोक जोरे भोक जोरे तो केत कह भोक होते देखो केत भोक भोक हो सब एटा कोन मिक्स वेज सेपटे मिक्स वेज एमन 3 जण खाइबे खाओ खाओ एटा पनीर तो पियाजा एटा बुले दे एपटे रुटीटा रखी खाइबो अच्छा ये भात तो खाइबो पूरा अच्छा दाल फ्राई होची ना मगे दाल फ्राई आसी अच्छा अच्छा ठीक अछि हेलो गइला ओइथलु पूरा देना हाफ हाफ दे हाँ बस बस था मु माछ तरकारी संगे तीनटा ये बंद कर देम तो लुणटा आनलो एटा पडू ना मैं तो कौन खाऊ भात सांगे रे डाल फ्राई तरकारी ये वेनिला चलिए नो जीरो कम लाओ
कभी भी ମୁଁ ଏଠି ରହି ଯାଇଛି ଥରେ ରହିଥିଲି ପାଖାପାଖି 2 ମାସ ରହିଥିଲି ଆଉ ଗୋଟେ ଥର 15 ଦିନ ଖଣ୍ଡେ ରହିଥିଲି ଏପଟେ ଯାଇକିରି ଶିବଙ୍କ ପାଖକୁ ଯାଇ ହବ ମାନେ ବଟେଶ୍ୱର ସେଠି ଗଲେ ଉପରେ ଏଇଠୁ ରାଇଟ୍ ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ କୁଆଡ଼େ ଯୋଡ଼ା टाटा ହଁ ଯୋଡ଼ା ଭିଉ ଏ ଘରଟା ସେଇଠି ସିଧା ସେଇ ସିଧା ଆଜ୍ଞା ଏପଟେ କୁଆଡ଼େ ଏଇଠି ବାପି କେତେ ବର୍ଷ ରହିଛନ୍ତି ତାହେଲେ ବି 10 ବର୍ଷ ସେଇଟା ନା ସବା ଉପର ବାପି ଖେଳୁଥିଲ ତ ମୁଁ ବି ଖେଳୁଛି ଏଠି ମୁଁ ଏଇଠି ଆସେ ଖେଳେ ଟ୍ୟୁସନ୍ ଟାଇମ୍ ସିଷ୍ଟମ ଥିଲା ଆଉ କ୍ଲବ୍ ମେମ୍ବର ହେଇକି ଯେତିକି ଆସିଛନ୍ତି ଆମେ ଏଇଟା ହଉଛି ଯୋଡ଼ା ଭ୍ୟାଲି କ୍ଲବ ଏଠି ତମେ ଛୋଟବେଳେ ଆସିକି ଏଠି ମସ୍ତି କରୁଥିଲ This was a recreation club for the officers and their families. Only for officers. ଏଠି ଆସିକି ଖାଇ ପିଇକି ଯାଉଥିଲ ନା Enjoy. ଆଉ ହୋଲି ଦିୱାଲି ଏଇଟା ଆଉ ଠାଣ୍ଡା ଦେଖୁଛୁ ମାନେ କ'ଣ କରିଦେଲି ଏଇଟା ବଢିଆ ହେଇଯାଇଛି ମାନେ ମୁଁ ଯେମିତି ଆଗରୁ ଦେଖିଥିଲି ଡର ମାଡ଼ିବ ଆଗରୁ ସାଇଡ୍ଟା ପୁରା ଷ୍ଟିପ୍ ନା ପୁରା କିଛି ନଥିଲା ଏମିତି ଥକିଗଲ ଶୋଇପଇଲେ ବୁଲିବା କ'ଣ ଏତେ ପାହାଡ଼ ପର୍ବତ ଦେଖିଲେ ପୁଣି ବୁଲିବ ଆମ ରୁମ୍ ନମ୍ବର ହେଲା 208 କାଲି ଆଚ୍ଛା ଭଲ ଏଇଟା ଦେଇଛି ଆମ ରୁମ୍ଟା ଆଜିର आराम करो ना सो सब कौन है माँ ट्रैम्पोलिन ट्रम्पोलिन एमती एम शांति सोई पड़िबो ए जे एमती स्प्रिंग रे खाली मो पे कौन हो जा हैं मोमन भी तापे भी मतलब जी कप कप गोटे कप थिला कोन जी बकुआ ए समस्त हाथ देखले देखो तो हाथ टेके पड़िबो हाथ बाबूना पछाड़ रही देखाओ ए बड़ हाथ देखे तर तू भी तो चलो 5 जन जा चा पीवा अमूल पड़िबो ना मोर ओनली रेड टी मोर अमूल दरकार अमूल पड़ियो आम शोई साइड उठी गलु एटा ग्रीन टी पकई दिल कि कलरटा को ना होनी सुगर आउ टी बैग इच्छा कर तुम आसले तुम पीब ହେଲା ହଁ ୱେଟ୍ କର ହେଲା ହଉ ତମ ପିଲାବେଳକୁ ତମର ବି ପିଇଦେବି ନାଇଁ ଆମର ପିଇ ଦରକାର ଆଗ ଇଚ୍ଛା କଲି ଯୋଉ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଥିଲା ମୋର ପିଇଦେଲି ଭଲ ଅଛି ଆମେ ବି ଯାଉଛୁ ଟିକେ ହୋଟେଲରେ ଫ୍ରେଶ୍ ହେଇଗଲୁ ଟିକେ ବାହାରେ ଲୋକାଲ ଇଏ ଟିକେ ବୁଲାବୁଲି କରିବୁ ବଡ଼ବିଲରେ तापर आसबू ये रात स्टे करूँ आम यही होटेल रोचु कौटे कहलु जिम अच्छे से सतरे ये ठंडा अच्छे ए सुधा मो पर्यंत बड़ा ठंडा लगुच शीत दिन आसला बेले ना पैसा कहीं सजा सतरे सब
जाऊँ बड़बिल ये अच्छी मार्केट उपर गोटे संतोषी मंदिर से दर्शन करूँ आसबू एटा मार्केट स्टार्ट है ना कौन मार्केट आउ आगे एगुड़ा भी एबे मार्केट एक्सटेंडेड हां धीरे धीरे बढ़ चलना ऑफिस टा गुड एरिया अछि आगे चर्च सेंट मैरीज अच्छा एटा तुम स्कूल ना अरे बेतु नहीं बोले ए जो गेट टुगेदर होइतला एठी एठी आमे फास्ट आसिलु बड़बिल हरिहर मंदिर दर्शन करिकना एबे जीवु तो बहुत सुंदर देखाउछन एठी एपटे हरि सेपटे हर मैं ये मार्केट रे बोलचु बड़बिल आम पलि आसलुणी बुलिकिना फ्रेश होती बसचु टीवी देखुचु ये जस्ट अभी टीवी लगेलु टीवी देखुचु खाइबा भी ऑर्डर कर देचु कौन खाइबा ठीक अच्छे आज तो आमर मस्ती सजीव काली आमर जेजा घर को जेजा जीवु बाबुना भी तार पलैब ता ड्यूटी रे आम भी पलैबू आज रातिटा सब मस्ती करदे मस्ती कौन आउ पेसेंस नहीं मस्ती कुछ कर टीवी देखुचु आखि बंद हो जाऊँ बुली बुलिकिना टीवी देखुचु बस खाइके शोपड़ू काली भोर भोर पलैबू से ट्रे सहित रखी दो हाँ ट्रे सहित थाऊ कहीं आसिले कड़ा हाँ पानी दरकार हो पानी आन ठीक है तीनटा प्लेट है ना आउ अधिक तीनटा प्लेट हम 5 जन अछु 5 जन तो आदिटा हाँ ठीक है चलिए 3 जन है जो हाँ ठीक ना है आउ जदी कहयो दुईटा प्लेट दे दे दीटा दे हाँ आ गोटे दे दो कि बोलो हाँ आ गोटे दे दियो ये तो इतने खाओ सब आउ जा से के खाए दीटा दे दियंतु दीटा दे दियो भोरे आसला भितर बाबू कहते चाउमिन टा तुम खाई आम खाइबुनि आम चाउमिन टा को खाईदे आग चाउमिन प्लेट मोर एकाठी खाईदे रिनु है ठीक अच्छी आउ हाँ से पोछ गरम ठीक अच्छी मैं वीडियो कर दो जी तो क्या राग ए नो लगुच एटा हूँ वेज हक्का नूडल्स टा राग इन बेसी ना ना ऐड दो चीने चोदना सेट दे जहाँ भी इच्छा थी ना तो बिरियानी मगेल आम खाई था एबो किसे रिमोट देल बंद कर गोटे प्लेट आन और प्लेट आन 5 जण 5टा प्लेट आस एटा को चना मसला मगाइतला हां मोइलो तो मिक्स मोइसन याई से वासे ए से तो दे जे जाए के चलो स्टार्ट करो एटा में खेतले ना एटा भी गोटे कम कहला रे दो पियाजा गोटे मिक्स ने गोटे कमती कहला हाँ छाड़ा जाए तो खाई दो पहले मैं दो रैप कर रख देती मुझे तो चलो ये जो लेंबू का खा ये जो लेंबू लूण टे चोटी खावा तो खाइबा ना चलो स्टार्ट आउटी चना मसला के नको ना मैं बेचाऊचु बाबुना रूम देखिबू फिर लाइट फाइट भाई शो पड़े सब आमर हूँ सेकेंड फ्लोर रे ना फास्ट फ्लोर रे तार हूँ ग्राउंड फ्लोर रे टीवी लगे दे पड़ेच
ଆପଣ ତ ଦେଖିଲେ ଆମେ ଦିନ ସାରା କୁଆଡ଼େ ବଢ଼ିଆ ବୁଲିଲୁ, ବହୁତ ଥକି ଯାଇଛୁ ଆଉ ପୁରା ଯୋଡ଼ା ବଡ଼ବିଲ୍ ଆମେ ସବୁ ପାଖାପାଖି ବୁଲି ଦେଇଛୁ। ଏବେ ହେଇଗଲାଣି ଆମେ ଖାଇ ପିଇ ଏବେ ଡିନର୍ ବି କରିସାରିଲୁଣି ଆଉ ଖାଇ ପିଇକି ଏବେ ଯାଉଛୁ ଶୋଇବାକୁ। ଆଜିର ବ୍ଲଗ୍ ମୁଁ ଏଇଠି ଏଣ୍ଡ କରୁଛି। ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍।